पिछले वीडियो में हमने सीखा कि मोबाइल की सॉर्टिंग कैसे चेक कर सकते हैं, एंड्रॉयड हो या कीपैड हो। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि मोबाइल की सॉर्टिंग कैसे रिमूव कर सकते हैं या फिर उसको अच्छे ढंग से कौन कौन से तरीके से हम सॉर्टिंग को रिमूव कर सकते हैं या कौन कौन से कस्टमर की मुझको जरूरत पड़ेगी। और ये भी सीखेंगे कि अगर आईसी खराब है तो क्या करना है, कंपोनेंट खराब है तो क्या करना है। बीप की आवाज आ रही है। तो अब अगर हमें सॉर्टिंग इसके मल्टीमीटर से रिमूव करनी है तो एक प्रॉब यहाँ पे लगाएंगे और एक एक करके हम कंपोनेंट चेक करेंगे। ये बीप कर रहा है कैपेसिटर, ये कैपेसिटर बीप कर रहा है, ये कैपेसिटर बीप कर रहा है। सारे कंपोनेंट एक एक करके हटाते चले जाएंगे। ठीक है, जहाँ पे सॉर्टिंग खत्म हो जाएगी, बीप करना यहाँ पे खत्म हो जाएगा, वहां पे वो कंपोनेंट बदल देंगे। वे सारे कंपोनेंट को बाहर चेक करेंगे, कैपेसिटर दोनों साइड से बीप नहीं करना चाहिए, उसको निकाल देंगे तो सॉर्टिंग हट जाएगी। ठीक, अगर आईसी शॉर्ट होगी तो आईसी के चारों तरफ के कंपोनेंट शॉर्ट बताएंगे तो वो आईसी खराब होती है, क्योंकि कंपोनेंट जब बाहर निकल के चेक करेंगे तो कंपोनेंट सही काम करेंगे, बताएंगे तो वैल्यू, तो फिर कंपोनेंट आईसी खराब होती है। ठीक, लेकिन डीसी पावर सप्लाई से क्या होता है कि जो कंपोनेंट खराब होता है वही हीट करने लगता है। ये रेड वाली प्रॉब हम इस पे लगा देंगे। ठीक है, लग गया जंपर पे। अब ये वाली हम कहीं भी लगा देंगे। माइनस पे तो देखो यहाँ पे एम्पियर चलने लगा। ठीक है, बढ़ गया एम्पियर, यहाँ वोल्टेज 2 पॉइंट है। अब हम फिर वही चेक कर लेंगे कौन सा कंपोनेंट हमारा शॉर्ट है। तो यही वाला कैपेसिटर गर्म हो रहा है। ठीक है, तो इसको हम पहले यहाँ से कैपेसिटर को निकाल देंगे। अब देखना, इसको ऐसे रखो। अब इसको कैपेसिटर को यहाँ से निकाल रहे हैं तो यहाँ पे जो एम्पियर है वो खत्म हो जाएगा। आयरन से निकाल सकते हो या एसएमडी मशीन से निकाल सकते हो। इसी तरीके से जब कोई आईसी अगर शॉर्ट होगी तो वो आईसी भी आपको सही बताएगी। ठीक, अब हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे लगा दी तो देखो यहाँ पे अब 2 पॉइंट है, अब इसको 3 पॉइंट कर दो 5। सॉर्टिंग खत्म हो गई, यहाँ पे खत्म हो गई। यहाँ पे जो कैपेसिटर शॉर्ट था मैंने उसको यहाँ से निकाल दिया तो एम्पियर हमारा सही आ गया 0 पे। ये 0 पे पर ही होना चाहिए, जब ऑन करेंगे तभी एम्पियर बढ़ना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके से हम फुल शॉर्टिंग या हाफ शॉर्टिंग निकाल सकते हैं। अगर कोई आईसी अगर शॉर्ट होगी तो आईसी को गर्म होने लगेगी। अगर ये पावर आईसी शॉर्ट है, नेटवर्क आईसी, जो भी आईसी शॉर्ट है तो वो क्या होगी, जब 2.0 पे हम सेट करेंगे तब ये क्या होगी, गर्म होने लगेगी। समझ जाएंगे, जो भी कंपोनेंट है, जो भी आईसी गर्म होगी उसको हम बाहर निकाल देंगे तो सॉर्टिंग हमारी निकल जाती है। ओके, चेक कर सकते हैं।